हरे भरे जंगल में सुबह का सुंदर समय था। ठंडी हवा पेड़ों की शाखाओं को झुला रही थी, सूरज की पहली किरणें पत्तों पर चमक रही थीं, और पक्षियों की चहचहाहट से पूरा जंगल गूंज रहा था। जंगल के बीचों बीच एक सुंदर तालाब था। उस तालाब के किनारे एक मोर रहता था। उसका नाम था मयूरराज। उसके पंखों में इंद्रधनुष के सारे रंग थे। जब वह नाचता तो ऐसा लगता जैसे आसमान भी झुककर देखने आता हो। उसी तालाब के पास एक पुराने पेड़ पर कुछ कबूतरों का परिवार रहता था। उनमें सबसे शांत, सबसे दयालु थी एक सफेद कबूतरनी गौरिका। वह सबकी मदद करती थी, चाहे कोई छोटी चिड़िया भूखी हो या कोई घायल गिलहरी। मोर मयूरराज बेहद सुंदर था, लेकिन उसे अपने सौंदर्य पर अभिमान था। जब कोई उसकी तारीफ करता तो वह गर्व से अपने पंख फैला देता। दूसरी ओर गौरिका विनम्र और नम्र स्वभाव की थी। वह हर किसी में अच्छाई देखती थी। एक दिन सुबह की हल्की बारिश के बाद मोर ने तालाब किनारे नाचना शुरू किया। उसकी सुंदरता देखते ही बनती थी। चारों ओर से पक्षी इकट्ठा होकर उसे देखने लगे। मोर गर्व से बोला, देखो, इस दुनिया में मुझसे सुंदर कोई नहीं। जब मैं नाचता हूं तो बादल भी मेरे साथ गाते हैं। गौरिका मुस्कुराई और बोली, मयूरराज, सुंदरता भगवान का दिया वरदान है, लेकिन असली सुंदरता विनम्रता में होती है। मोर ने जोर से हंसते हुए कहा, तुम कबूतर लोग क्या जानो सुंदरता क्या होती है? तुम्हारे तो बस सफेद सादे पंख है, न रंग न चमक। गौरिका ने कुछ नहीं कहा। उसने बस मुस्कराकर आकाश की ओर देखा और अपने घोंसले की ओर उड़ गई। पर उसके मन में एक गहरी टीस रह गई, कैसे लोग अपने रंगों और रूप पर इतना गर्व कर सकते हैं। अगले दिन दोपहर को अचानक आकाश काला हो गया। तेज हवा चलने लगी। बादलों की गड़गड़ाहट से पूरा जंगल कांप उठा। भारी वर्षा ने सब कुछ डुबो दिया। मोर तालाब के किनारे फंस गया। उसके भारी भारी पंख भीग गए थे और वह उड़ भी नहीं पा रहा था। कीचड़ में फिसलता हुआ वह बेतहाशा इधर उधर भागने लगा, पर हर दिशा में पानी ही पानी था। पेड़ के ऊपर बैठी गौरिका ने यह सब देखा। वह तुरंत नीचे उतरी और बोली, मयूरराज, तुम मुसीबत में हो, मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। मोर ने झिझकते हुए कहा, तुम इतनी छोटी और नाजुक, मेरी मदद कैसे करोगी? गौरिका ने शांत स्वर में उत्तर दिया, छोटे आकार का मतलब कमजोर होना नहीं होता। कोशिश करने वालों के लिए कोई चीज असंभव नहीं। उसने अपने कुछ कबूतर दोस्तों को बुलाया। सबने मिलकर अपने छोटे छोटे पंखों से हवा का सहारा लिया और मोर को तालाब के पास एक सुरक्षित जगह, एक बड़े पेड़ की जड़ों के नीचे पहुंचा दिया। मोर थका हुआ था, पर सुरक्षित था। वह चुपचाप गौरिका को देखने लगा, जिसे वह कल तक सादा और साधारण कह रहा था। आज वही उसकी रक्षक बन गई थी। मोर के दिल में गहरी शर्मिंदगी और कृतज्ञता दोनों थीं। बारिश के बाद जब सूरज निकला तो मोर धीरे धीरे ठीक होने लगा। गौरिका रोज उसके लिए कुछ दाने और फल लेकर आती। धीरे धीरे दोनों में सच्ची दोस्ती हो गई। एक दिन मोर ने गौरिका से कहा, गौरिका, मैं सोचता था कि सुंदरता ही सब कुछ है, लेकिन अब समझ में आया कि दया और विनम्रता ही असली सुंदरता है। गौरिका मुस्कुराई, भगवान ने हर प्राणी को कुछ विशेषता दी है। तुम्हारे पास रंग है, मेरे पास सादगी है। अगर हम दोनों की खूबियां मिल जाए तो जीवन और भी सुंदर हो जाएगा। मोर ने कहा, तुम सही कहती हो। अब मैं कभी किसी के रूप या आकार का मजाक नहीं उड़ाऊंगा। दिन बीतते गए। जंगल में फिर से खुशी लौट आई। कुछ हफ्तों बाद वहां वर्षा उत्सव मनाया गया। सभी पक्षी, जानवर और पेड़ पौधे उल्लास से भर गए। मोर से सबने कहा, मयूरराज, इस साल भी तुम्हारा नृत्य सबसे सुंदर होगा। मोर ने मुस्कराकर कहा, इस बार मैं अकेले नहीं नाचूंगा, गौरिका भी मेरे साथ मंच पर होगी। सभी चकित रह गए। मोर और कबूतर साथ। मोर ने कहा, हाँ, क्योंकि सादगी और सुंदरता साथ हो तो संसार और भी रंगीन हो जाता है। उत्सव का दिन आया। आसमान साफ था, बादलों में इंद्रधनुष खिल रहा था। मोर ने अपने रंगीन पंख फैलाए और गौरिका उसके चारों ओर सफेद पंखों से उड़ने लगी। दोनों के तालमेल से ऐसा लग रहा था जैसे धरती और आकाश एक साथ नाच रहे हों। जंगल के सारे जीव मंत्रमुग्ध होकर देख रहे थे। बारिश की बूंदें मोतियों की तरह चमक रही थी। इंद्रदेव ने यह दृश्य देखकर कहा, जहाँ अभिमान समाप्त होता है वहीं सच्ची सुंदरता जन्म लेती है। उस दिन के बाद मोर और कबूतर हमेशा मित्र बने रहे। मोर अब विनम्र हो गया था। वह सबकी सहायता करता और गौरिका को अपनी सबसे सच्ची मित्र कहता। रात को जब चांदनी तालाब के पानी में झिलमिला रही थी, मोर और गौरिका साथ बैठे थे। मोर ने कहा, गौरिका, अब जब मैं अपने पंख फैलाता हूं तो मुझे याद आता है कि इन
रंगों की असली चमक तुम्हारी सादगी से है। गौरिका मुस्कुराई और बोली, और मेरी सादगी तुम्हारे रंगों से ही तो जीवन पाती है। दोनों की हंसी तालाब के जल में गूंज उठी। पेड़ों के पत्ते झूमे, हवा ने कहा ही है, जीवन का असली रंग अभिमान रहित प्रेम। कहानी की शिक्षा, सच्ची सुंदरता बाहरी रूप में नहीं बल्कि दिल की विनम्रता में होती है। दयालुता हर सुंदरता से बड़ी होती है। अभिमान हमें गिराता है और सादगी हमें ऊंचा उठाती है। हर प्राणी में कुछ विशेषता होती है, हमें सबका सम्मान करना चाहिए।